बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम फ्रेंड्स। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जिसका नाम है बाइक मैकेनिक राशिद। ये आज हमारे पास एक बाइक आया, आप मॉडल 22 मॉडल है। इसके इंजन में से आवाज़ आ रही है, नॉर्मल साउंड आ रही है, तो हम इसको चेक करते हैं। माइक लगा लिया मैंने, मोटरसाइकिल को स्टार्ट करके चेक करते हैं किस चीज़ की आवाज़ है और उसका क्या हाल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, स्टार्ट करेंगे। दोस्तों, कुछ इसमें आवाज़ केम गरारी की भी है और केम गेयर की और केम की जो पेन होती है उसकी भी आवाज़ है, वो वाइब्रेशन कर रही है। तो एक दफ़ा खोल के मैं आपको चेक करवाता हूँ। उसके बाद इस तरह आपने मैग्नेट के 4 काबले लगे होते हैं, 8 mm की टी के साथ इसको मैग्नेट टापा को खोल लेना है। ठीक है, इस तरीके के साथ आपने चारों को खोल लेना है। इसको खोल के एक दफ़ा हम आपको स्टार्ट करा के बाइक को केम की जो पेन है उसकी वाइब्रेशन वीडियो में आपको वाज़े नज़र आएगी। ये देख लें, स्टार्ट दोस्तों, आवाज़ भी आपने सुन ली और पिन की वाइब्रेशन वीडियो में आपने देख ली है। 17 mm की गोटी राड के साथ हम मैग्नेट को खोलेंगे। हमारे जो कस्टमर हैं उनकी ये रिक्वायरमेंट है कि आपने एड सिलेंडर को नहीं खोलना, बाहर से आप कोई जुगाड़ लगा के इसको सेट करें। तो नया मोटरसाइकिल है, हम भी साथ में नहीं है कि इसका पूरा एड सिलेंडर खोला जाए। तो इसकी मैग्नेट प्लेट को हम खोल के इसमें एक छोटा सा जुगाड़ करेंगे। आपने देखना है किस तरीके से इसकी केम पेन की जो वाइब्रेशन है उसको हम कंट्रोल करेंगे और आवाज़ वीडियो के एंड में आपको दिखाएंगे कि आवाज़ बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी और हमारा काम भी चल जाएगा और हेड सिलेंडर भी हमने नहीं खोलना। इस तरीके के साथ आपने मैग्नेट पुलर की मदद से आपने मैग्नेट को खोल लेना है। अच्छा दोस्तों, ये जो मैग्नेट है इसकी चूड़ी जो है ये एंटी क्लॉकवाइज टाइट होती है, मतलब कि इसकी चूड़ी उल्टी होती है। और ये मैग्नेट पुलर का जो पीछे वाला हिस्सा है जहाँ पे ये थोड़ी के साथ मैं सट लगा रहा हूँ, चोट लगा रहा हूँ, इसकी चूड़ी सीधी होती है। ठीक है, इस तरीके के साथ आपने मैग्नेट पुलर की मदद से आपने इसको खोलना है। वैसे चोट लगा के नहीं खोलनी कि मैग्नेट डैमेज हो जाता है। मैग्नेट से मैग्नेट पुलर को हम निकाल लेंगे, इस तरीके के साथ निकाल के इसको साइड पे रख देंगे। उसके बाद एक साफ़ बर्तन हम लेंगे, जो मैग्नेट प्लेट खोलने है इसके नीचे रखेंगे, क्योंकि यहाँ से आयल निकलेगा, वही आयल हम दोबारा इस्तेमाल करेंगे। बिल्कुल वो साफ़ आयल है और दोबारा हम उसी में इंजन में वही डालेंगे। इस तरीके के साथ हमने 8 mm की टी राड लेके 3 काबले लगे होते हैं, इनको खोल लेना है। मैग्नेट प्लेट के 3 काबलों को आपने खोल लेना है। इस तरीके के साथ आपने प्लेट को खोलना है। दोस्तों, मैं ये जो पतरी मैंने रखनी है, मैं ये जो काबले मैंने खोले हैं, थोड़ी सी मैग्नेट प्लेट मैं पीछे करके यहाँ पे भी रख सकता हूँ, लेकिन आपके इल्म में इजाफे के लिए मैं इसको पूरा बाहर खोल रहा हूँ कि आप देख सकें। इस तरीके के साथ आपने मैग्नेट प्लेट को अपनी तरफ खींचना है तो ये बाहर आ जाएगी। मैग्नेट प्लेट के पीछे और केम की जो पिन है उसके ऊपर ये वाला स्प्रिंग होता है, इसको आप निकाल के बाहर रख लें और प्लेट को इस तरीके के साथ आपने बाहर निकाल लेना है। इसके अंदर एक सील होती है, कोशिश करें कि एहतियात के साथ निकालें कि सील डैमेज ना हो। क्रैंक शाफ्ट के ऊपर एक काटर लगी होती है, जब आप मैग्नेट प्लेट को ज़बरदस्ती ज़ोर से बाहर खींचेंगे तो काटर के साथ सील डैमेज होने का ख़तरा होता है। इस तरीके के साथ आपने ये जो स्प्रिंग है इसको थोड़ी सी ग्रीस लगा के यहाँ पे चिपका देना है और उसके बाद ये एक मैंने पतरी ली है, ठीक है, बिल्कुल बारीक सी पतरी है, इस तरीके के साथ रख के मैंने इस तरीके के साथ मैंने प्रेस कर दी है और उसके बाद मैग्नेट प्लेट को अपनी जगह पे फिट कर रहे हैं। ठीक है, ज़रा थोड़ा सा इसको दबा के आप पीछे धकेलेंगे तो ये अपनी जगह पे फिट हो जाएगी।
फिर इसी तरीके के साथ आपने ये जो 3 अदद काबले खोले थे, बिल्कुल आपने पहले इब्तदाई चूड़ी हाथ से टाइट करनी है और मैग्नेट प्लेट को पीछे धकेल के क्लॉकवाइज तीनों काबलों को बारी बारी 2-2 चूड़ियाँ टाइट करनी है। एक काबले को आपने फुल टाइट नहीं करना। इस तरीके के साथ आपने तीनों चूड़ियाँ बार बार 2-2 चूड़ियाँ करके टाइट कर देना है प्लेट को। दोस्तों ये जुगाड़ होता है, अगर ये हम ना करते तो ये वाइब्रेशन दिन ब दिन थोड़ी थोड़ी करके ज़्यादा होती और केम जो गेयर है केम गेयर उसमें आवाज़ दिन ब दिन और ज़्यादा होती जाती, तो केम गरारी पूरी तबाह हो जाती। इसलिए बगैर इंजन ऐड सिलेंडर खोले ये एक जुगाड़ होता है, ठीक है। इससे इंजन भी नहीं खुलता और हमारा काम भी चल जाता है। इस तरीके के साथ हमने मैग्नेट प्लेट फिट कर दी है। उसके बाद हमने मैग्नेट को कपड़े के साथ साफ़ कर लेना है। साफ़ करने के बाद यहाँ से जितना भी आयल है आपने कपड़े की मदद से अच्छे तरीके के साथ साफ़ कर लेना है, क्योंकि जब हम मैग्नेट दोबारा फिट करके बाइक को स्टार्ट करेंगे तो यहाँ से अगर आयल साफ़ ना किया हुआ तो यही कतरे नीचे गिरेंगे, तो फिर ऐसे आपको लगेगा कि शायद इसकी कोई सील लीक हो गई है। तो आपने कपड़े की मदद से अच्छे तरीके से यहाँ से सफाई कर लेनी है। सफाई करने के बाद मैग्नेट को उसी तरीके के साथ आपने काटर के अंदर बिठाना है। बिठा के एक अदद वाशर होती है, वाशर रख के 17 mm का नट लगा देना है। नट लगा के मैग्नेट पुलर की मदद से आपने इसको मैग्नेट को लॉक करके ये नट अच्छे तरीके के साथ टाइट कर देना है। इस तरीके के साथ जैसे आपको वीडियो में नज़र आ रहा है, ये पुलर लगा लिया हमने। उसके बाद मैग्नेट को क्लॉकवाइज अच्छे तरीके के साथ आपने टाइट कर लेना है। दोस्तों इस साइड से हमारा तकरीबन काम ख़त्म हो चुका है। अभी यहाँ से जो ऑयल नीचे निकला था वो ऑयल हमने दोबारा इंजन में डाल लेना है। वो ऑयल डालने के बाद आपने बाइक को बिल्कुल फ़र्श पे सीधा खड़ा करना है और ऑयल का एक दफ़ा लेवल फिर चेक करना है। अगर ऑयल का लेवल कुछ पॉइंट कम हुआ तो आपने और इजाफ़ी ऑयल डाल के वो भी लेवल उसका पूरा कर लेना है, ठीक है। इस तरीके के साथ आपने लेवल चेक करना है लाजमी, ये बहुत ज़रूरी होता है। मैं आपको चेक करवाता हूँ। ये देखें, ये जो ऑयल इससे निकला था ये बिल्कुल तकरीबन साफ़ ऑयल था, इसीलिए हमने नीचे साफ़ बर्तन रखा है। तो ये ऑयल हमने दोबारा इंजन में डाल देते हैं और उसके बाद लेवल हम चेक कर लेंगे। अगर कुछ पॉइंट कम हुआ तो हम इसमें इजाफ़ी ऑयल डाल लेंगे। इसके बाद आपको बाइक स्टार्ट करके चेक करवाते हैं। मैग्नेट का और हमने इसलिए नहीं लगाया कि केम की पिन की जो वाइब्रेशन है आपको वीडियो में नज़र आ सके कि वो बिल्कुल ख़त्म हो गई है, ठीक है। ये देखिए हमने बाइक स्टार्ट कर दिया और मैं फोकस करता हूँ केम की पिन पे, उसकी वाइब्रेशन आपको चेक करवाता हूँ। बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है और साउंड बेहतर हो चुका है। अभी आप साउंड भी चेक करें। दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।